the 16th of May when the election results were being announced, halfway through the results, the Railway Board issued a notification giving effect to the then Prime Minister's directive. The fares are implemented. By the evening, the minister knows that his government is going. The results were clear. At 7 in the evening, having approved the tariffs in February itself to be given effect in May, because Railways was running in a loss, the outgoing minister in the evening says, passes another order saying, what you have done in the afternoon should be rescinded, and this matter should be decided by the next minister. So when my, I am, sir, please sit down. When we are discussing price rise, and one of the issues is why have railway fares been raised? The House must know the full facts. Railways was running in a loss. The UPA government in February decided to raise this fare. Since you raised it today. No. Rajiv, please sit down. No, don't interrupt. You are waiting for that. No, interrupt. Honorable Minister mentioned several. Sir. And your Prime Minister tweeted against the former government. Why are you not waiting for the railway fare? No, please. What is this, sir? So all that I am saying is, what the present minister has done is, he was faced with a Hobson's choice. He allows the railways to continue to bleed and then hides behind some fact and says, I won't raise the fare. And we reach a situation a few months down the road that railways is unable to operate. Does he follow the weak-kneed policies of his predecessors? That unpopular decisions can't be taken even if they are in national interest? Or does he then take this decision and places these facts before the rest of the country that to run the railways, this decision was necessary? So, isliye main sirf neta pratipaksh se kehna chahunga कि ये जो भाड़ा बड़ा है ये आपके खाते का है, हमारे खाते में बढ़ता है कि नहीं बढ़ता वो आपको कल पता चलेगा। तो इसलिए प्लीज सिट डाउन। ये विरासत थी आपकी जो आप छोड़कर गए हैं। आपने कहा कि डीजल के दाम बढ़ गए। यूपीए सरकार ने तय किया कि पेट्रोल आज मार्केट लिंक प्राइस के साथ जुड़ा हुआ है, पेट्रोल का दाम डी कंट्रोल है। डीजल के संबंध में आपकी नीति थी कि हर महीने 50 पैसे दाम बढ़ दिया जाए, लेकिन चुनाव के दो महीने में नहीं बढ़ाया गया। उस नीति को कार्यान्वित करते हुए वो दो महीने का जो बैकलॉग था एक रुपया बढ़ा दिया गया। तो आज आपने कहा मैं स्थगन प्रस्ताव देता हूं। देखिए ये विषय therefore 2 months because of election period and code of conduct it is not raised. Now when that effect is given, because the policy was to link it to the market, and in any case if any of my friends, I would urge them to kindly look at what the plight of the crude oil prices today is. After the Iraq crisis,
The Brent crude has gone up to $115. The cost of the Indian basket has also increased. There are only two ways of funding that basket. Either you marginally increase the diesel price or you increase the taxes, and therefore the tax exchequer supplements those prices. And therefore the entire increase, at least my friends in the UPA and the Congress party can't say, because it was a culmination of their policy that a 50 paisa increase every month, the 2 month increase had to be effected. Jahan tak khadyan padarth ki keemton ka sawal hai, जहां तक अध्यक्ष जी खाद्यान्न पदार्थ की कीमतों का प्रश्न है, पिछले दो वर्षों से किन वस्तुओं की कीमतें बढ़ी हैं? दो वस्तुएं जिनका सबसे ज्यादा जिक्र होता है, प्याज और आलू। जुलाई से नवंबर की अवधि जब रबी की फसल आ चुकी होती है, प्रारंभिक खरीफ की फसल अभी आई नहीं बाजार में, तो पिछले कई वर्षों से इस अवधि काल में कीमत बढ़ती थी। सरकार कीमत बढ़ने के बाद अपनी नींद से जागती थी और उसको बाजार के अंदर सामान को लाना और फिर कीमतों को घटाना, जो दिसंबर के बाद घटनी शुरू हो जाती थी। कीमतें कहां तक पहुंची पिछले कुछ वर्षों में? जो कीमत 14, 15, 16 रुपए होती थी, इस अवधि काल में 70, 80 और 100 रुपए तक गई। 70, 80 और 100 रुपए तक पिछले कुछ वर्षों में यह प्रशासन था। जैसे ही इस बार कीमत 25 रुपए को छूने लगी, तो इस सरकार ने केवल दिल्ली में नहीं पूरे देश में कदम उठाने आरंभ कर दिए। मिनिमम एक्सपोर्ट प्राइस फिक्स किया। पहले मिनिमम एक्सपोर्ट प्राइस अनियन का फिक्स किया, प्याज का $300 मेट्रिक टन, उसको बढ़ाकर 2 तारीख को $500 मेट्रिक टन कर दिया। आलू का $450 मेट्रिक टन किया। उसके बाद हर राज्यों को हिदायत दी गई 3 तारीख को कि मिनिमम स्टॉक होल्डिंग मेंटेन कीजिए, और जो भी कोई अपनी स्टॉक होल्डिंग रखेगा, आवश्यक से ज्यादा कोई व्यापारी, तो उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई शुरू कीजिए। कई स्थानों पर, दिल्ली जैसे स्थान पर, सरकारी तंत्र के माध्यम से, सफल के माध्यम से 300-400 नए रिटेलिंग के काउंटर्स खोल दिए गए, और उस कीमत को 25 रुपए से बढ़ने न दिया जाए जो 70 रुपए 80 रुपए तक पिछले वर्षों में जाती रही है, उसका नियंत्रण आरंभ से शुरू किया। इस अवधि काल में बढ़ती है, लेकिन सरकार की क्षमता इसके ऊपर आधार पर बनती है कि उसको नियंत्रित रखने में सरकार काबिल हो सकती है कि नहीं। पासवान जी ने ठीक कहा कि पैदावार आलू की भी ज्यादा हुई है, प्याज की भी ज्यादा हुई है, और इसलिए उसकी दाम बढ़े इसका कोई कारण नहीं था। और दाम बढ़ने के पीछे जो कारण था कि जो मार्केट इंटरमीडिएटरीज हैं, वो उसमें कोई रुकावट पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं, और जो कदम उनके खिलाफ उठाए गए, सैकड़ों की तादाद में सर्च होना, रेड होना, उनकी तरफ से शिकायतें शुरू हो गई है कि हम लोगों को परेशान किया जा रहा है। लेकिन ये सारा कुछ करके आज भी कीमत जो 70 और 80 रुपए जाती थी, प्लीज उसको नियंत्रित रखा जाए। सरकार ने नियंत्रित रखा। मैं केवल अपने मित्रों से इतना कहूंगा, इस अवधि में पिछले दो वर्षों में इन दोनों वस्तुओं की कीमत कहां तक पहुंची थी, और इस बार जो कार्रवाई की गई, हर राज्य के खाद्य मंत्री को यहां बुलाया गया, उनके साथ हमारे मंत्री की बैठक हुई और सर्वसम्मति से निर्णय हुआ कि क्या क्या कार्रवाई करनी। उत्तर प्रदेश के जो मंत्री आए,
उत्तर प्रदेश के जो मंत्री आए उन्होंने कहा आप इतना पैनिक क्यों कर रहे हैं, हमारे यहां तो 20 रुपए है कीमत। और इसलिए इसको नियंत्रण में रखा गया और सरकार इस बात के लिए वचनबद्ध है कि इसको नियंत्रित निश्चित रूप से रखेगी, क्योंकि इस विषय को हम लोग गंभीर मानते हैं, संवेदनशील मानते हैं, और इसलिए इन वस्तुओं की कीमतें ना बढ़े क्योंकि इसकी उपलब्धि बहुत है। देर इज सफिशियंट सप्लाई एंड देयरफॉर देर इज नो रीजन फॉर पैनिक इन द मार्केट एंड आई एम सर्टन दैट द डिपार्टमेंट टू विच द गवर्नमेंट एक्ट्स इन दिस बिहाफ द फूड एंड कंज्यूमर अफेयर्स डिपार्टमेंट विल कंटेन द प्राइस लाइन ऑफ दीज कमोडिटीज। थैंक यू सर। कोयला मैया को साफ करने का बहुत लोगों ने प्रयास किया लेकिन आज का दिन ऐसा है तो हम